तक तैयार नहीं हुई हो? ओ यहाँ तैयार, आपने आज ऑमलेट ही बनाया? तुम्हें पहले ही इतनी देर हो गई है शेर, इसलिए सोचा कि अंडे उबाल देती हूँ। अरे आपके हाथ का उबला हुआ अंडा हो, ऑमलेट हो, अरे अंडा फ्राई हो, कुछ भी हो, मैं खुशी खुशी खा लूँ। आपके हाथ का तो जहर भी नहीं, नहीं जहर नहीं, कुछ भी, मतलब आपके हाथ का कुछ भी खा लूंगा। तो ये तो फिर उबले हुए अंडे हैं। अरे अशर, तुम्हारा जो दोस्त हदीद है, उसकी नकचुड़ी बीवी का क्या हाल है? किसी से मेरी बात ही नहीं हुई बहुत दिनों से, आज उसे कॉल करता हूँ। और तुम्हें याद है ना? क्या? 9 दिन है तुम्हारे पास अपनी हीरोइन को ढूंढने के लिए। चलें। चलो आओ, ठंडा हो रहा है सब कुछ। चल। I'm sorry, सोबी, मैं तुम्हारा फोन नहीं उठा सका। उसी वक्त अम्मी कमरे में आ गई थी और उन्हें तुम्हारा नंबर देख लिया। Oh my God, वो तो नाराज हो रही होंगी ना हमार। हाँ। सोबिया, जो कुछ भी तुम्हारे साथ हुआ उसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं था। हदीद ने तुमसे जबरदस्ती निकाह किया था, ये बात तुम्हें सबको बता देनी चाहिए थी। उसने सिर्फ निकाह नहीं किया था हमार, उस निकाह का हक भी वसूल किया था। तुम जज्बाती हो रहे हो, लेकिन उस वक्त शायद तुम मेरे वजूद को कबूल ना करते। फिर वही बात, सोबिया तुम मेरी रूह की पुकार हो, जिस्म से उसका कोई ताल्लुक नहीं। वैसे भी मैं इस जबरदस्ती के निकाह को नहीं मानता। तो मैंने कब कबूल किया इस निकाह को? अहमद, उसके लिए सबसे बड़ी सजा यही है कि उसके निकाह में होने के बावजूद उसके लिए सिर्फ एक अजनबी हूं मैं। ये सजा काफी नहीं है, तुम फौरन उससे खुला लो। अब हमें कोई जुदा नहीं कर सकता, कोई नहीं। मैं सोच रही थी कि शादी के बाद हम सब दुबई शिफ्ट हो जाएंगे। सोबिया से अब मुझे अजीब सा खौफ महसूस होता है। क्या बेवकूफी वाली बात की है, उसने अपनी पसंद की शादी की है, वो खुश है अपने घर में, उसका क्या लेना देना तुम्हारे साथ? अम्मी, आपके पास क्या कोई जादुई आयन है जिसमें देखकर आपको उसके बारे में सब मालूम हो जाता है? अरे बाबा, अकल भी कोई चीज होती है, वो अपने घर में शादी करके अपनी पसंद की बहुत खुश है। ना उसका कोई तुम्हारे साथ लेना देना, ना कोई वास्ता ताल्लुक। मंगनी वाले दिन भी मैंने अहमर की नजरों में सोबिया के लिए नफरत महसूस की थी। और ओके अम्मी, शायद आप सही कह रही हैं, मैं ही कुछ ज्यादा सोच रही हूँ। काश मैं भी आप ही के जहन से सोचती तो दिल कितना मुतमईन रहता। भूल जा।